कितनी बर्फ़ पड़ रही है अल्लाह खैर करे। पता नहीं -15 तक की प्रेडिक्शन है क्या है आज ना। ओ यार ये तो बहुत ज़्यादा ही हो गई है और पड़ भी रही है। साथ साथ नज़र आ रही होगी मेरे ख्याल से बहुत तेज़ पड़ रही है। पूरे लॉन और जो है ना रोडें बिल्कुल सफ़ेद हुई हैं चारों तरफ। इसके अलावा कुछ नज़र ही नहीं आ रहा है।